अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप सब जी। यहाँ पे जी मैंने अभी सफाई वगैरह की है। ये देखें ऊपर से बस तकिए वगैरह सही करने वाले, बाहर से सफाई रह गई है मेरी। शायद मैंने कहा बारिश हो। तो यहाँ पे ज़ैनब देखें, ज़ैनब अभी सोई उठी थी, खेल रही है, बाल बिखरे हुए हैं। तो जी यहाँ पे मौसम बहुत प्यारा हुआ पड़ा है। ये देखें नीचे पानी वाला भी आया हुआ है। देखें आज माशाल्लाह से अल्लाह पाक की रहमत ये देखिए हुई पड़ी है। हवा इतनी खूबसूरत चल रही है, बहुत अच्छा मौसम बना हुआ है। तो मैंने सोचा क्यों ना बुध बाज़ार का विज़िट कर लूँ। तो आज बुध है तो मैं ज़रा बुध बाज़ार जाऊँगी। अभी यहाँ पे ज़ैनब के कपड़े चेंज करूँगी। ये देखे ज़ैनब के कपड़े चेंज करूँगी और बाल वाल इसके बनाऊँगी, पोनी वगैरह, तो फिर जाऊँगी। अच्छा यहाँ पे ना एक मैंने दिखा दिया, ये देखो जी ज़ैनब ने ना स्टिकर लगाया हुआ है। चलें ठीक है, इधर आओ। यहाँ ये देखें इस तार ऐसे करके, तो ये जी मियाँ साहब ने ना छोटा सा पंखा होता है, पंखा तो मुझे नज़र ही नहीं आ रहा किसके परवर किधर, पर हवा आ रही है। ये देखें हवा आ रही है, इधर लगा माशाल्लाह से बहुत अच्छी कूलिंग भी करना शुरू हो गई। ये देखें बर्फ़ जो है जमना शुरू हो गई, तो मुझे तो बहुत खुशी हुई है। शुक्र है अल्लाह पाक का। मैंने कहा हमारी जो है फ्रिज सही हुई है। अभी मैंने यहाँ पे जी तोरियाँ वगैरह जो है काट के रखी हैं। मैंने कहा आके ना ये देखी आके तो मैं इसका सालन बना लूँगी। चलो कटी हुई चीज़ें पड़ी अच्छी। तो यहाँ पे बर्तन वगैरह एक साइड पे मैंने लगा दिए, क्योंकि पानी हमारा जो है शाम को आता मोटर चला के, तो फिर काम वाम करूँगी। तो अभी भाई मैं जा रही हूँ बुध बाज़ार। तो अभी तैयारी वगैरह करूँगी, तो बच्चे आ जाएंगे ट्यूशन से तो फिर जाऊँगी। बस आने ही वाले हैं बच्चे, 5 बजे आ जाएंगे तो फिर मैं जाऊँगी। तो ज़ैनब को बड़ी खुशी हुई पड़ी है। ये देखें जी अकेली होती है बेचारी, तो बस ऐसे ही उठ के बाहर कभी कभी अंदर। ये देखिए स्टाइल देखिए इसके बालों का कैसे करती है। इसको नहला के मैंने सुला दिया, तो बस इसलिए ना बम फट गया बालों में, बम फट गया ना बालों में। ओए मासूद की ये देखो जी दिखा रही है मेरे बालों में बम फट गया। पोनी करूं, कपड़े भी चेंज करूंगी, पोनी भी करूंगी, ठीक है ना। करनी है, भूत बनी हुई हो। चलें जी गाइस मिलते हैं बाद में आपसे। अच्छा गाय यहाँ पे सिस्टर मेरी ने घर लिया ये सोसाइटी में। आ जाओ ज़ैनब। तो अब ये तो मुझे पता नहीं किधर लिया है, तो अब हम जा रहे हैं तो ढूंढेंगे। वैसे उसने मुझे जगह बताई है कि किधर है, तो ढूंढेंगे किधर है, फिर आपको उनके घर का विज़िट करवाऊंगी। उन्होंने उधर का छोड़ दिया है, इधर लिया है। इधर आओ, इधर बता रही थी वो, तो मैं घर ढूंढ के फिर आपको दिखाती हूँ उनका घर। अच्छा गाइस ये घर लिया है, शुक्र है। बाहर ही आयशा खड़ी हुई थी, तो ये रही आयशा अरहम। और ये देखिए जी वॉशिंग मशीन, गाइस सेटिंग वगैरह की। ये देखें जी इधर ये घर है, और एक ये रूम है। अभी सेटिंग वगैरह उनकी करने वाली है। ये किचन है, ये देखिए किचन, आवन रखा हुआ है उधर, अभी सेटिंग करेंगी। ये देखिए किचन का विज़िट भी हो गया। ये इनका वॉशरूम है। अब मैं बैठ जाऊँ पानी पी लूँ, फिर मैं जाऊँगी बुध बाज़ार। साइम तो चली गई है, वो मेरी सिस्टर का नाम है, वो चली गई है, तो मैं जाऊँगी अकेले ही। उसके लिए आई थी, उसने कहा था मैंने भी जाना, पर वो चली गई अकेली। चलें जी मिलती हूँ बाद में आपसे। जी गाइस तो मैं घर पे आ चुकी हूँ। आके देखा तो आंधी ने जी बुरा हाल घर का किया हुआ था। देखें जी बच्चे भी बैठे, सफाई वगैरह मैं करके गई थी आते सर। फिर मैंने यहाँ पे हांडी वगैरह जो है वो चढ़ाई है चूल्हे पे, घी लेके आई थी
हांडियाँ बना रही हूँ, फिर अभी थोड़ी देर के बाद रोटियाँ वगैरह बनाऊँगी। ज़ैनब रास्ते में गिर गई थी कीचड़ में, और यहाँ पे देखें, और ये ज़ैनब की निकर चेंज की, अभी इसको ना लाऊंगी, ज़रा खाना वगैरह बना लूँ। हाँ, यहाँ से मेरा मियाँ साहब भी आ गए हैं। वालेकुम अस्सलाम। देखिए बच्चे कितने खुश हो रही, कह रही है ज़ैनब मेरा दूध है। पेंसिलें वगैरह बच्चों की लाए हैं, मैं भी ले आई हूँ बुध बाज़ार से, मियाँ साहब भी ले आए हैं जी बुध बाज़ार से पेंसिलें। वहाँ से अच्छी चीज़ मिल जाती है, पक्की चीज़ें, लेकिन सस्ती थोड़ी सी मिल जाती है, बस इसलिए उधर लेके आते हैं उधर से। ज़ैनब देखें कैसे कर रही है, ये देखिए ज़ैनब क्या हुआ है, ये ज़ैनब चप्पल पहनो, चप्पल। हाँ जी बोलते हैं, हाँ जी। ये देखिए जी, ये मैं ले आई हूँ ना, पापा लाए हैं। 12 पेंसिलें हैं, मैं रेज़र भी लाई थी। सही है, सही अच्छी हैं 12 पेंसिलें, मैं भी लेके आई थी, मैं आधी दर्जन लेके आई हूँ, मियाँ साहब लेके आए हैं 12 बच्चों के लिए। सही है, अच्छी पेंसिलें हैं, पक्की होंगी ना, तो शॉपर में इसको डाल के रख दो, जिसके पास नहीं है वो ले ले, तो उसको दे दो ना, इब्राहिम को दे दो। ज़ैनब देखिए अपने पापा को पानी दे रही है, ये देखिए मैंने अभी पानी डाला है कूलर में। मरियम पीछे हो जाओ, देखिए पानी देने का तरीका देखिए, ये लो जी, ये देखिए ऐसे पानी देती है, खुद भी पीती है, पानी दे भी रही है।